ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ پاک کی زمین پہ کئی قسم کے لوگ زندگی گزار رہے ہیں کئی آگ کے پجاری ہیں کئی بتوں کے پجاری ہیں کئی مزاروں کے پجاری ہیں کئی جانوروں کے پجاری ہیں یہودی بھی ہیں عیسائی بھی ہیں ہندو بھی ہیں سکھ بھی ہیں اور مسلمان بھی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے بھی اس زمین پہ زندگی گزار رہے ہیں لیکن ان سب اور مسلمانوں میں زندگی گزارنے کا فرق ہے اللہ سبحانہ و تعالی نے ایمان والوں کی جو خوبی بیان کی ہے کہ یہ دنیا میں زندگی کیسے گزارتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے انما المؤمنون اخوة ایماندار لوگ وہ بھائی بھائی بن کے زندگی گزارتے ہیں ان کا خون کا رشتہ نہ بھی ہو تعلقات کے لیے ان کا دین کا رشتہ ہی کافی ہے انما المؤمنون اخوة یہودیوں عیسائیوں مجوسیوں کافروں ہندوؤں اور مسلمانوں میں یہ فرق کہ یہ آپس میں بھائی بھائی بن کے زندگی گزارتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی نے ایک جگہ تمام کافروں کا ذکر کیا ہے اللہ فرماتا ہے والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض اے ایمان والو کافر لوگ جو اللہ کو تمہارے رسول کو نہیں مانتے وہ تمہارے خلاف آپس میں سب ایک ہیں یہودی عیسائی مجوسی کافر سکھ یہ سب آپ کی دشمنی نے آپس کے اندر دوست ہیں ان کے مذہب تمہیں مختلف نظر آتے ہیں لیکن اے مسلمانوں جب یہ تمہارے خلاف ہو جاتے ہیں تو یہ سب ایک ہو جاتے ہیں الا تفعلوه تکن فتنة فی الارض و فساد کبیر اے ایمان والو اگر تم ایسے نہ ہوئے اگر تم نے ایسا نہ کیا اگر تم دشمنوں کے خلاف سب ایک نہ بنے تو پھر اللہ پاک وعدہ کرتا ہے فرماتا ہے قانون بتاتا ہے دسواں سپارہ ہے
तकुन फितनतुन फिल अर्ज व फसादुन कबीर, फिर इस जमीन के अंदर अमन खत्म हो जाएगा, फिर फसाद बरपा हो जाएगा, फिर तुम्हारे लिए दुनिया में जीना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए अगर सुकून से दुनिया की जिंदगी गुजारना चाहते हो तो फिर सब एक हो जाओ। या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह व रसूलहू वला तनाज़ऊ फतफशलू वतज़हबा रीहुकुम। 11वें सिपारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, ऐ ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की ये बात मान लो, आपस में एक हो जाओ और आपस के लड़ाई झगड़े खत्म कर दो। अगर तुम आपस में लड़ाई झगड़े खत्म नहीं करोगे तो फिर अल्लाह की रहमत, अल्लाह की मदद तुम पे नाजल नहीं होगी। फासलिहू बैना अखवैकुम वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून। अल्लाह कहता है डर जाओ अल्लाह से, अल्लाह से डर के सब भाई भाई बन के जिंदगी गुजारो ताकि तुम सब पे अल्लाह की रहमतें नाजल हो। लड़ाई झगड़े फसादात जहां होते हैं वहां रहमतें नहीं आया करती, वहां अल्लाह पाक की मदद नहीं आती। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मदीना पाक तशरीफ लाए हैं, आपने सब की जेन साजी इस नुक्ते पे की है। आप मदीना पाक के जो इब्तदाई आपके खुतबात हैं वो पढ़ लीजिए। आपने इब्तदा के अंदर ही जो तरबियत की है, जो खुतबे दिए हैं, जो दरस दिए हैं, वो क्या थे? ला तहासदू, आपस में एक दूसरे का हसद खत्म कर दो। वला तबागजू, आपस की दुश्मनियां खत्म कर दो। वला तनाजाशू, रंजसे खानदानी खत्म कर दो। कूनू इबादल्लाही इख्वाना, और दीन इस्लाम को कबूल करने वालों तुम सब आपस में भाई भाई बन जाओ। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इब्तदाई खुतबात। सैयदना अब्दुल्ला बिन सलाम रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, जब मैंने आपके बारे में तस्करा सुना तो मैं आपकी मुलाकात के लिए आया। फरमाते हैं, जब मैं आपकी मजलिस में बैठा तो आपका पहला कलाम जो मैंने सुना है, आप अपने मानने वालों को, अपने असहाब को यही वास कर रहे हैं, अफशु सलामा बैनकुम वातिमुत ताम वसीलुल रहाम वसल्लु बिल्लैल वन्नासु नियाम तदखुलुल जन्नत बिसलाम। ए दीने इस्लाम को मानने वालों, सलाम को आम कर दो, सलामती की दुआ दो सबको, एक दूसरे की दावतें करो, खाने खिलाओ, ताल्लुकात को आपस में मजबूत बनाओ, और रात को तहज्जुद की नमाज का एहतमाम करो, तुम सलामती के साथ जन्नत में चले जाओ। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की तरबियत कर रहे, थोड़े हैं लेकिन तरबियत हो रही। कभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको वाज यूं करते, अल मुमिनून कुल्लुहुम कल जसदिल वाहिद, जो हम पे ईमान लाता है उनकी कैफियत ये होती है, उनके कबीले अलहदा अलहदा हों, उनके मुल्क अलहदा अलहदा हों, उनकी बरादरियाँ मुख्तलिफ हों, लेकिन जब इस्लाम के सांचे में ढल गए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फिर सब की मिसाल एक जिस्म की तरह है। बरादरियाँ मुख्तलिफ हो सकती हैं, इलाके मुख्तलिफ हो सकते हैं, जबानें जुदा हो सकती हैं, लेकिन जब इस्लाम में आ गए सब एक हो गए। आगे आपने सहाबा को मिसाल दे के समझाए, इनिश्तका आइनुहु इश्तका कुल्लू, इनिश्तका रासुहु इश्तका कुल्लू। एक जिस्म की मानिंद मिसाल इसलिए
कि जिस्म के एक हिस्से आंख को तकलीफ हो तो पूरा जिस्म बेकरार हो जाता है, पूरा जिस्म बेसुकून हो जाता है जब तक यह तकलीफ ना दूर हो। इन इश्तका रासुहु इश्तका कुल्लू, अगर जिस्म इंसान की बॉडी के सर को दर्द हो तो फिर भी सारा जिस्म बेकरार हो जाता है। ईमानदारों की मिसाल भी ऐसे ही है, जब किसी एक मुसलमान को तकलीफ पहुंची, को मुसीबत पहुंची, तो हर मुसलमान उस तकलीफ को महसूस करता है, हर मुसलमान बेकरार हो जाते हैं कि इस मेरे भाई को यह मुसीबत पहुंची है, ये मुसीबत कैसे दूर हो सकती, हर एक की दौड़ लग जाती। ये सहाबा इकराम की तरबियत हो रही है। सही अल बुखारी में मैंने पढ़ा है, कभी आप उनको वास ये करते अल मुमिनून कुल्लुहुम कल बुनियान यशुद्दु बाजुहु बाजा, ईमानदार सारे वो एक दीवार की मानिंद हैं, एक दीवार की मानिंद जो कई ईंटों से मिलकर तैयार होती है। यशुद्दु बाजुहु बाजा, एक ईंट है उसको जिधर मर्जी फेंक दो, उसको जैसे मर्जी तोड़ दो, लेकिन जब ये दूसरी ईंटों के साथ मिल गई तो ये मजबूत हो गई। अब इसको तोड़ना आसान बात नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम की ये तरबियत कर रहे, वो फिर जितने भी थे, आज तो 1 अरब 90 करोड़ से ज्यादा मुसलमान हैं, उस वक्त तो 100 की तादाद में थे, हजारों में नहीं आए थे, लेकिन वो सब एक जान की तरह मानिंद हो गए थे, एक थे, तो फिर उनको तोड़ना बहुत ही मुश्किल था। वो सब एक जान की मानिंद थे, वो सब मजबूत थे, हालांकि इस्लाम से पहले तो उनकी कैफियत कुछ और थी, इस्लाम के रंग से पहले तो उनकी अदावतें, दुश्मनियां, बरादरियों के हसद बुगस वो कूट कूट के भरे हुए थे, पानी की तकसीम में ही कई कई साल तक जंगें जारी रहती थीं। एक आदमी पानी लगाने के लिए आया, दूसरा भी आ गया, उसने कहा तुम कौन होते हो मेरी बारी में पानी लगाने वाले, पहले पानी मैं लगाऊंगा फिर तुम लगाओगे। वो कहता मैं आ ही गया हूं, ये हो ही नहीं सकता, अब मेरी नाक कटती है। वो दोनों कौम वाले अपनी अपनी कौम को आवाज देते, तलवारें लेके आ जाते, इतनी सी बात पे 40-40 साल तक उनमें लड़ाइयां, झगड़े, किताल जारी रहता था। लेकिन यही लोग जब इस्लाम का रंग उन पे चढ़े, जब वो हवस दुनिया की दौलत के पुजारी नहीं थे, वो आपस में एक दूसरे के खून के प्यासे नहीं थे, तो फिर उन्होंने अपने आप को बदला है। वही लोग हैं, उन्हीं के जिस्मों में धड़कता हुआ दिल है, जिहाद का मैदान है, जख्मों से चूर होके एक साथी गिरा हुआ है, बेसाख्ता आवाज निकली किसी के पास पानी है तो मुझे पानी चाहिए, एक के कानों में आवाज पड़ी, वो पानी का प्याला लेकर आया, अपने भाई को सहारा दिया, उसको बिठाया, पानी का प्याला उसके होंठों के करीब ही किए कि करीब से आवाज आई पानी है तो, पानी तो मुझे भी चाहिए। वही जो बिलक बिलक के पानी मांग रहा था ना, उसने रोते हुए अपने मुंह से प्याले को धकेल दिए, कहता नहीं उस वक्त तक मैं पानी नहीं पीऊंगा जब तक मेरे उस भाई को नहीं पिलाओगे। उसने उसको उधर ही छोड़ा, दूसरे भाई को सहारा दिया, उसको बिठाया, पानी का प्याला उसके होंठों के करीब किया। ऐसी बात नहीं कि उनमें को एक आधा ऐसा था, वो कम थे, जितने भी थे वो सब भी ऐसे थे।
पानी का प्याला उसके ऊंटों के करीब आए। अल्लाह भी आजमाता है तो कमाल करता है, करीब से आवाज आई पानी है तो पानी तो मुझे भी चाहिए। उसने भी रोते हुए अपने होंठों से प्याले को धकेल दिए। एक वो मुसलमान है, एक आज का मुसलमान है, इसको वहां मारो जहां इसको पानी भी ना मिले। ये भी कलमा पढ़ने वाला है, वो भी कलमा पढ़ने वाला था, उसने भी रोते हुए पानी को धकेल दिए। कहता नहीं, पहले मेरे उस भाई को पिलाओ, वो पिएगा तो फिर मैं पीऊंगा। उसने रोते हुए उसको उधर ही छोड़ा, भागा हुआ तीसरे के पास पहुंचा, वो शहीद हो चुके हैं। भागा हुआ दूसरे के पास आया, वो भी शहीद हो चुके हैं। रोता हुआ पहले के पास आया, वो भी शहीद हो चुके हैं। भाई जो पानी की तकसीम में एक दूसरे के खून के प्यासे थे, आज पानी की तकसीम में ही एक दूसरे पे जाने कुर्बान कर रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर उनके लिए कहा था बदर में, उनके लिए कहा था वो मेरे पैगंबर गम ना करो, 1000 फरिश्ते आ रहे। लेकिन उनका अखुव्वत और भाईचारा ये था, अल्लाह ने कहा मेरे पैगंबर 2000 और आ रहे। फरिश्तों की मददें उस कौम पे नाजल होती हैं जो सब एक जान की माने। दो बिखर जाओगे, रेवड़ से जो बकरी टल जाती है फिर भेड़िया उसको उठा ले जाता है। उस वक्त तक सुकून की जिंदगी रहेगी जब तक सब एक बने रहेंगे, भाई की तकलीफ खुद महसूस करते रहोगे। आज हर तरफ आग लगी है, मुसलमानों को मारा जा रहा है, इसकी क्या वजह है? मुसलमान आपस में एक दूसरे के दुश्मन हुए। मैं तो बड़ी दूर निकल गया, मुल्कों की बात क्या, हम अपने मुआशरे पे नजर दौड़ा ले। मुसलमान ममालक एक दूसरे में एक कैसे होंगे? आप किसी एक महल्ले का जायजा ले लें, आप पाकिस्तान की किसी पार्टी का जायजा ले लें। सियासी पार्टियां देख लो, किसी एक पार्टी में चले जाओ, कैसे धड़ेबाजी है, कैसे दुश्मनी है। सियासी पार्टियों को भी छोड़ो यार, दीनी जमातों को देख लो, किसी एक जमात में दाखिल हो जाओ, देखो फिर उनमें इख्तलाफात का आलम क्या है, उनमें फिर दुश्मनियां कैसी है, कुर्सी की खातर एक दूसरे के खून के प्यासे कैसे बने हुए। पार्टियों को भी छोड़ो, किसी एक मस्जिद को ले लो, किसी एक मस्जिद को, आपकी मस्जिद में तो अल्हम्दुलिल्लाह अमन है। आप बाहर जरा मस्जिदों का जायजा लें, फिर उधर पार्टियां और लड़ाई झगड़े कैसे होते। एक ही सब में खड़े हुए नमाजी मुसलमान है और एक दूसरे को देखना क्या, सलाम लेना भी पसंद नहीं करते। लेकिन वो सहाबा इकराम थे, सब एक जान की मानित। हाँ वो भी इंसान थे, उनके जिस्म में भी धड़कता हुआ दिल था, उनमें भी गुस्से की आग भड़का करती थी, कभी कभी उनमें भी इख्तलाफ हो जाता था, लेकिन उन इख्तलाफ को वो तूल नहीं दिया करते थे। जिस तरह हमारे यहां ईदों की ईदें गई, कई बकरीदें गुजर गई, साल हां साल गुजर गए, बस जिससे मतलब आ सकता है, दुनियावी मुफाद आ सकता है, उससे मजबूत ताल्लुकात है, उसकी हर बात भी बर्दाश्त है। लेकिन जो काम नहीं आ सकता, जिससे मतलब नहीं निकल सकता, भले वो मुसलमान हो, भले वो ताज्जुद गुजार हो, बल्कि वो मजबूत दीनदार हो, लेकिन कौन पूछता है, कौन बताता है? वो सहाबा इकराम थे। इसलिए मेरे मोहतरम भाइयों, आ जाओ वापस इस्लाम की तरफ, सब एक जान की माने, भाई भाई बन के जिंदगी गुजारो। वस बिरू, अल्लाह कहता है एक दूसरे को बर्दाश्त करो, एक दूसरे को बर्दाश्त करना सीखो। तुम सब एक की तरह नहीं हो, सब फरिश्ते नहीं हो कि सबके जज्बात एक जैसे हो, नहीं,
किसी की तबीयत किसी तरह की, किसी की किस तरह की, वस भी रू डट जाओ और एक दूसरे को बर्दाश्त करो। इन्नल्लाह मा साबिरीन, फिर बर्दाश्त करके जो एक जान की मानिंद रहते हैं अल्लाह पाक की मदद उनके साथ आती। सहाबा इकराम उनमें इख्तलाफ, कभी कभी मजलस में बैठे बैठे कितने गुस्से में आ जाया करते थे, कितने गुस्से में। एक दफा इस उम्मत के आला लोग हैं जनाब अबू बकर सिद्दीक, सैयदना उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु मजमाइन मजलस में बैठे हैं, गुस्से में आ गए। उमर तुम हर बात में मेरी मुखालफत ही करते हो, अबू बकर तुम मेरी मुखालफत करते हो। सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह तआला खड़े हो गए, गुस्से में आ गए, जलाली तबीयत के मालिक थे, चल पड़े। अब जनाबे अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला ने देखा उमर गुस्से में आके जा रहे, फौरन ही उठ खड़े हुए। हम जैसा होता जाता है जो जाए, फौरन ही पीछे पलटे दौड़े, कहा उमर गलती हो गई माफ कर दो, गलती हो गई माफ कर। कहा नहीं माफ नहीं करूंगा। जनाबे अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला नो, सहीहुल बुखारी में मैंने पढ़ा है आज ही कि माफी मांगते मांगते सैयदना उमर फारूक के दरवाजे तक पहुंच गए, दरवाजे तक, मुझे माफ कर दो। कहा नहीं माफ करूंगा। फागला का बाबा हुआ ला बचे ही, अबू बकर सिद्दीक ने दरवाजे पे हाथ रख दिए, माफ कर दो। कहा नहीं माफ करूंगा, दरवाजा बंद कर दे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला नु वहां से पलटे किधर गए, जिधर जाना चाहिए था। ये नहीं सोचा मैंने अपना हक अदा कर दिए, मैं कौन सा इनसे लेके खाता हूं, मैंने अपना हक अदा कर दिया। नहीं, सुलह करता ना करे, नहीं वो बेकरार हो जाते थे, उनको सुकून और चैन नहीं आता था। वो रोते हुए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में पहुंचे, कहा मा युबकीक, अबू बकर क्यों रो रहे हो। कहा अल्लाह के रसूल बस बातों बातों में चपकलस हो गई है, उमर नाराज हो गए और वो मुझे मुआफ नहीं कर रहे, वो बेकरार हैं। इधर से सैयदना उमर फारूक रदी अल्लाह तआला नो, वो भी तो ईमानदार है, थोड़ी देर के बाद ही होश आ गई, आंख खुली, तेरा भाई तुझसे तेरे दरवाजे तक माफी मांगता रहा और तुमने माफी नहीं किया, तू इतना संगदिल हो गया। जनाबे उमर फारूक अपने आप को कोसने लगे, उमर तुझे क्या हो गया। रोते हुए अपने घर से निकले, सीधे सैयदना अबू बकर सिद्दीक के दरवाजे तक पहुंच गए। आज के मुआशरे में ये बहुत बड़ी बात है, बंदा सुलह के लिए दूसरे के दरवाजे पे चला जाए, बहुत बड़ी बात है। बरादरी ये नहीं छोड़ती, शैतान जो दिल पे जम के बैठा है वो नहीं छोड़ता, तेरी नाक कटती है, तू जाए उसके दरवाजे पे। लेकिन उन लोगों को अपनी नाक की फिक्र नहीं होती थी, उनको अपने दीन की फिक्र होती थी, अपने दीन को बचाते थे। वो दरवाजे को दस्तक दी, कहा मेरा भाई अबू बकर है। कहा वो तो घर आए नहीं, उधर से पलटे सीधे मस्जिद में पहुंचे, दोनों शहजादे मौजूद हैं। दूर से ही कहते हैं अबू बकर मुझसे गलती हो गई, मुझे अल्लाह के लिए मुआफ कर दो, मैं गुस्से में था उस वक्त। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला खड़े हो गए, नहीं उमर गलती मेरी है, तुम मुझे अल्लाह के लिए माफ कर दो। आप अंदाजा लगाइए, इतना गुस्सा, इतना झगड़ा, और इतने झगड़े के बावजूद अगली नमाज का टाइम नहीं आया, पहले सुलह हो गई है, अगली नमाज का टाइम नहीं आया। साल हां साल गुजर गए, कई महीने गुजर गए, सदिये गुजर गई, जीना मरना हमने खत्म कर दिया हुआ है। अगर ऐसे करेंगे तो फिर काफर हम पे ऐसे टूटेंगे
जैसे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, जिस तरह भूखे दस्तरखान पे टूट जाते हैं, ऐसे ही कुफार सब एक होके मुसलमानों पे टूट पड़ेंगे। आज टूट पड़े, अगली नमाज का टाइम नहीं आया, पहले सुलह हो गई। अब मैं और आप अपनी अपनी मस्जिदों का, अपने अपने मोहल्लों का जायजा लेना, अपनी अपनी बरादरियों का जायजा लेना। फलस्तीन की तो बात बात की है, बर्मा की तो बात बात की है, पहले हम अपना हिसाब लगाएं हमारी कैफियत के। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यूं फरमाते हैं, तुफ्तहु अबवाबुल जन्नति कुल्ल यौम इस्नैन व खमीस। मुस्लिम शरीफ में रमजान गया, जन्नत के दरवाजे बंद हो गए, लेकिन पूरे 11 महीने बंद नहीं रहते। आप फरमाते हैं हर सोमवार और जुमेरात को जन्नत के दरवाजे फिर खोले जाते हैं, सोमवार को भी और जुमेरात को भी, सारा दिन जन्नत के दरवाजे खुले रहते। तो रसूल मालू, फिर इन दोनों दिनों में अल्लाह रब्बुल इज्जत के हां ईमान वालों के आमाल पेश किए जाते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए सोमवार और जुमेरात का रोजा नहीं छोड़ते थे। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के रसूल, ये दो दिन है, आप हर सोमवार और जुमेरात का रोजा जरूर रखते? आपने फरमाया, सोमवार और जुमेरात को ईमान वालों के अमाल अल्लाह के यहाँ पेश किए जाते हैं। मैं पसंद करता हूं जब मेरे अमाल पेश किए जाएं तो मेरा रोजा भी पेश किया जाए। रोजा महबूब तरीन इबादत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फयुग्फरु फी ज़ालिकल यौमैन लिकुल आबदिन ला युशरिकु बिल्लाहि शैया। फिर हर सोमवार और जुमेरात को अल्लाह हर ईमानदार को माफ कर देता है, इल्ला मन बैनहु व बैन अखीहि शहना, सिवाय उन दो भाइयों के हैं, ये भी ईमानदार, ये भी मुशरक नहीं है, कब्रों बुतों के पुजारी नहीं है, दरख्तों पत्थरों गाय के ये पुजारी नहीं, ये अल्लाह को पूजने वाले हैं, हैं ये मुआहिद। लेकिन ये कौन है? मम बैनहु व बैन अखीहि शहना, हैं दोनों ईमानदार लेकिन आपस में एक दूसरे के दुश्मन हैं, इनकी रंजिशें खत्म नहीं हो रही, एक दूसरे के बारे में अपने दिल को साफ नहीं कर रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों को हुक्म दे देता है, अंजिरु हाज़ैनी, ऐ मेरे फरिश्तों इन दोनों को इनकी हालत पे छोड़ दो, हालत पे छोड़ दो, कोई इबादत कोई नेकी इनकी ऊपर लाने की जरूरत ही नहीं है। हत्ता यस्तालिहा, जब तक ये दोनों आपस में सुलह ना कर ले, जब तक वो सुलह नहीं करते, उनकी कोई नमाज कोई रोजा कोई सदका तो खैरात सर से ऊपर नहीं जाता। जब सर से ऊपर नहीं जाता तो अल्लाह की मदद कैसे आए, रहमत कैसे आए? इसलिए मेरे मोहतरम भाइयों, इस्लाम की जो ये तरबियत की गई है ना मेरी और आपकी, इस्लाम के जरिए इस पे नजरसानी कीजिए, अपने जो दोस्तों के मुसलमान भाइयों के मामलात हैं इनको सुधारे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यूं फरमाते हैं, ला यहिल्लु लिराजुलि मुस्लिमिन अन याजुरा अखाहु फौक सलासा, किसी मुसलमान के लिए तो हलाल ही नहीं है कि वो अपने मुसलमान भाई से ताल्लुक 3 दिन से ज्यादा तोड़ दे। और ये 3 दिन जो है ये हम जैसे कमजोर ईमान वालों के लिए, मजबूत ईमान वाले तो 3 नमाजें नहीं छोड़ते। 3 नमाजें क्या, एक नमाज के वक्त के आने से पहले वो तो सुलह कर लेते हैं। ये कमजोर ईमान वालों के लिए आखिरी हद बताई गई है कि 3 दिन से ज्यादा वो ताल्लुकात खत्म नहीं करते। 1 दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन तो हद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मैंने सुना, नबी दाऊद में आज ही पढ़ी है, आप फरमाते हैं अगर फिर भी को गुस्सा कर जाता है तो 3 दफा उसको सलाम जरूर कीजिए, 3 दफा उसके साथ सुलह की कोशिश जरूर कीजिए। अगर 3 कोशिशों के बावजूद वो सुलह नहीं कर रहा, फकत बा अभी इसमें ही, तो फिर दोनों का गुनाह उस एक पे पड़ जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे और आपको
ये इस्लामी भाईचारा कैम करने की तौफीक अता फरमाए, इस्लामी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सहाबा इकराम की तरह भाईचारे वाली फिज़ा हमें अपने अंदर कैम करने की तौफीक अता फरमाए। वक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन। हमारे साथी तनवीर डार साहब बीमार हैं, उनके लिए दुआ कीजिए। अल्लाह उनको सेहत कामला अजला अता फरमाए। जितने भी भाई बीमार हैं अल्लाह सबको शिफाए कामला अजला अता। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك اللهم اشف مرضانا ومرضات المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضات المسلمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين